नमस्कार दोस्तों, दिस इज सुदीप सेन फ्रॉम उत्तरण ETC, वंस अगेन बैक टू यू विद द न्यू मॉड्यूल. इन दिस मॉड्यूल आई विल शेयर विद यू टू ऑफ माय लाइफ एक्सपीरियंसेस व्हिच आई हैव सीन इनटू माय प्रोफेशनल लाइफ इन द प्रोसेस ऑफ इंटरव्यूज. एंड आई एम श्योर दिस टू इंसिडेंसेस will open up your thought process when you are preparing yourself for the personal interview session for your upcoming job interviews. In first case, it happened in Bangalore. So I was posted in a German company at that time in the position of country head. I was staying alone in Bangalore and my family was staying in Calcutta, and every month I used to come only for 2 days to Calcutta. So it was family wise not good, but what to do? I was not getting any opportunity in Calcutta to come back with similar kind of senior positions in any other engineering company. ऐसा जब सिचुएशन था तो उस टाइम पे अचानक एक जापानीज MNC, वेरी रेपुटेड बिग जायंट कंपनी, उसका कलकत्ता ब्रांच में जनरल मैनेजर फॉर द ईस्टर्न रीजियन बिजनेस वैकेंसी ओपन हुआ. एंड आई वॉज एक्चुअली वेरी क्लोज टू द सीनियर मैनेजमेंट पीपल इन दैट जापानीज कंपनी. सो वन ऑफ देयर वाइस प्रेसिडेंट ही कॉल्ड मी and he told, "Sudeep, are you interested to go back to Calcutta?" So I said yes. Then he said, "Okay, there is a vacancy in our Calcutta office for the general manager position, very high position into this big organization. So if you want, then I can line up the matter for you." So I said yes, sir. If it happens like, then it is fantastic for my family. I can go back to Calcutta and such a nice position. So primary interviews, etc., whatever discussion have to be happened up to the vice president level, it was all done and I am selected. I was very happy that now the position has come, that I can go back to my native place and stay with my family. But then they said, for this kind of senior positions, the regional general manager, the CEO of the company wants to have a courtesy meeting before final decision. So I said, yes, it is fair enough. The CEO of this company is a Japanese guy, and they don't want to meet inside the office premises to any other senior candidate. Because for the seniors candidates, mostly people know each other. So if I go to their office and meet the CEO, then people will understand that something is going on for the new recruitments. So some kind of rumor will keep on spreading into the market. So they don't want that thing. So the vice president told me, "Your meeting with the CEO has been fixed up next day, 8 o'clock in the morning, in a cafe, coffee day center. At 6 o'clock, I have to start because the location of that CCD and my residence was around 45 minutes journey. So I have taken sufficient margin. I book a cab at 6 o'clock, but." In a professional city like Bangalore, it is very rare the cab fellow comes late. But on that day, I was ready at 6 o'clock with suit and tie and all papers ready, because I was very serious for that interview. If it clicks, then I can come back to my native place, stay with my family. But that fellow driver, he was not reported at that day on 6 o'clock. I started calling him, but that fellow is not in a position to speak in Hindi or in English. He knows only Kannadiga language. So whatever he was telling, I could not understand. Whatever I was telling, he could not understand. And he was finding problem to identify my location. So ultimately, lot of this side, that side, finally at 6:30, he reached my place and picked me up. Still, I was comfortable. 6:30 means 45 minutes. By 7:15, I should be there. 8 o'clock is the interview meeting. तो गाड़ी अच्छा चल रहा था,
10-15 किलोमीटर गाड़ी चला, उसके बाद क्या हुआ, हमारा ड्राइवर जी एक ऑटो रिक्शा वाला को थोड़ा सा ठोक दिया। बस बाकी और 10-15 ऑटो वाला आ गया, पूरा हमारा गाड़ी को ब्लॉक कर लिया और ड्राइवर को उतार के मारना भी चालू कर दिया। तो रास्ते में कौन सही है कौन गलत है इसको लेकर उन लोगों ने झगड़ा चालू कर दिया। मैंने गाड़ी से उतार के उन लोगों को रिक्वेस्ट किया कि भैया ऐसा ऐसा है, मेरा इंटरव्यू है, लेट हो रहा है, प्लीज़ आप लोग कुछ भी एक सेटल करके मेरे को जाने दो, लेकिन दे आर नॉट अलाउिंग। अभी करे क्या, उस बीच रास्ते में मेरे को दूसरा भी कोई व्हीकल नहीं मिलेगा वहाँ जगह से। तो फिर मैं भी उन लोगों को समझा कि बट इसमें क्या हो गया, 15-20 मिनट लेट हो गया। फिर जब गाड़ी चालू हुआ, स्टिल इट वॉज मैनेजेबल कि मैं ठीक है 7:15 पे नहीं होगा बट 7:45 तक तो पहुंच जाएंगे, 8 बजे तो मीटिंग है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बाई दिस टाइम क्या हो गया, थोड़ा तो रास्ते में ट्रैफिक बढ़ गया, ऑफिस की आवर्स धीरे धीरे चालू हो रहा है, तो जो स्पीड पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था जाने का, उतना स्पीड पे मैं नहीं जा पा रहा था। जब 8 बजने में 5 मिनट बाकी है, तब मैप पे दिखा रहा था कि और अराउंड 250-300 मीटर्स में है सीसीडी का पॉइंट। तो मैं सोचा कि चलो ठीक है, अभी भी 5 मिनट तो है तो मैं तो पहुंच ही जाऊंगा, 200-250 मीटर की तो है, पहुंच जाएंगे और जस्ट सामने जाके लेफ्ट लेन पे घुस के ही मिलेगा। द मोमेंट आई रीच दैट प्लेस जहाँ से लेफ्ट कट लेना है जस्ट, वहाँ पे ट्रैफिक पुलिस खड़ा है और वो हाथ दिखा के बोला कि इसमें नहीं जा सकता है, उसको क्या वन वे कर दिया, उनको सामने जाके एक चक्कर लगा के वहाँ से बैक साइड से आना है। अभी जब इसमें मैं गया बैक साइड से घूमने में, तो मेरा और थोड़ा सा टाइम लग गया। तो ऐसा करके जब मैं एकदम 8 बजा तो मैं 50 मीटर दूर पे था सीसीटीवी से, और एग्जैक्टली 8 o'clock मेरे पास एक कॉल आया, अननोन नंबर। मैं बोला हेलो सुदीप स्पीकिंग, तो देन दैट अननोन पर्सन सेड कि आई एम सो एंड सो एंड ही वॉज द सीईओ ऑफ दैट जापानीज कंपनी एंड यू आर सपोज टू कम टू सीसीटीवी एट 8 o'clock। देन आई सेड यस सर, आई एम जस्ट 50 मीटर्स अवे सर, जस्ट रीचिंग देयर, एंड ही सेड नो यू आर लेट, एंड दे फोन कट दिया। मैं सोचा चलो ठीक है 50 मीटर दूर पे ही तो है, मैं गाड़ी वाला को ड्राइवर को बोला भैया जल्दी से भागा, फिर पहुंचा। मैं उसको बोला तो कहीं पे भी गाड़ी पार्क कर, मैं पहले मीटिंग पे जाता हूँ फिर आके तेरे को आइडेंटिफाई कर, मैं कर लूँगा पार्किंग लॉट पे या कॉल कर लूँगा। तो गाड़ी को छोड़ के मैं एकदम सीधा घुसा, उसका दो गेट था सीसीडी का, एक इन एक आउट, बड़ा सा सीसीडी था। तो जब मैं इन गेट से मैं जा रहा हूँ अंदर, तो मैं देखा कि आउट गेट से एक जापानीज पर्सन वॉज गोइंग आउट, बट आई डोंट नो हिम बाई फेस। तो पता नहीं, बैंगलोर में बहुत सारा फॉरिनर्स रहता है तो हो सकता है कि और भी अंदर में कोई होगा। तो उस टाइम पे घड़ी में टाइम था 8:02। मैं अंदर जाके जल्दी से एक बार झांक मार के देखा कि देयर इज नो अदर फॉरिनर्स, ऑल द पीपल सिटिंग इन डिफरेंट टेबल्स वेर ऑल इंडियंस। तो मैं समझ गया कि जो जापानीज अभी अभी निकला ही इज द पर्सन। तो मैं तुरंत भाग के बाहर आया कि अगर उसको मैं देखा कि पार्किंग लॉट पे या कहीं पे भी, तो उसको मैं रिक्वेस्ट करके इंटरव्यू तो कर लूंगा। बट मैं पार्किंग लॉट तक जब पहुंचा, देखा कि वो गाड़ी में उठ के गाड़ी स्टार्ट दे रहा है। तो मैं दोबारा उसको कॉल किया उसी नंबर पे कि सर आई एम ऑलरेडी इन टू द सीसीडी, अगेन द आंसर केम यू आर लेट, और वो कॉल कर दिया। एंड देन इमिडिएटली ही स्टार्टेड द कार, ही लेफ्ट। तो मैं क्या करूँ, मैं तो पहुँचा लेकिन इंटरव्यू नहीं हुआ। तो मैं वाइस प्रेसिडेंट सर को फ़ोन किया कि सर ऐसा ऐसा हुआ, उस टाइम पे घड़ी पे था 8:05। मैं बोला सर सुबह 8 बजे तो था इंटरव्यू, लेकिन मेरे को पहुंचने में सर 1 मिनट लेट हो गया था बिकॉज ऑफ दिस ट्रैफिक इश्यूज। तो सर तो निकल गया और मेरे को बोला कि यू आर लेट, तो अभी सर 8:05 हुआ है, शायद वो ऑफिस की तरफ ही गया होगा, तो शैल आई कम टू योर ऑफिस एंड मीट हिम। तो वाइस प्रेसिडेंट सर ने भी बताया कि नो, जापानीज आर वेरी वेरी टाइम कॉन्शियस एंड पंक्चुअल, सो आपको जब 8 बजे से 8:01 हो गया, एंड ही सेड यू आर लेट, मीन्स थ्रू आउट हिज लाइफ ही विल नॉट कंसिडर यू इन ए सीनियर पोजिशन। फॉर देम द अंडरस्टैंडिंग इज दैट फॉर योर जॉब लाइक सीरियस थिंग, इफ यू कैनॉट रीच ऑन टाइम देन डेली वर्क में यू नेवर कम कैन कम ऑन टाइम, एंड दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल इन टू देयर कल्चर। सो दैट
अपॉर्चुनिटी फॉर मी फॉर ए गुड जॉब विच इज 99% इट वॉज ऑलरेडी सिलेक्टेड फॉर मी, आई मिस्ड इट. एंड मोर ओवर द जॉब आई मिस्ड दैट अपॉर्चुनिटी टू कम बैक टू माई नेटिव प्लेस एंड स्टे विथ माई फैमिली. सो दिस इज वन ऑफ द लेसन आई लर्नड विथ ए वेरी बिटर टेस्ट डेफिनेटली, बट आई शेयर्ड विथ यू. प्लीज रीच द इंटरव्यू प्लेस एट लीस्ट हाफ एन आवर इन एडवांस. डोंट टेक एनी रिस्क बिकॉज अनफोर्सिन सिचुएशंस कैन कम वट इज बियॉन्ड योर कंट्रोल एंड देन यू मे मिस बस लाइक मी. सो दिस इज वन ऑफ द लाइफ एक्सपीरियंस फॉर मी. अनदर वन इट इज इट हैपेंड विथ वन ऑफ माई नोन पर्सन. दिस पर्सन हैज बीन सिलेक्टेड फॉर द जनरल मैनेजर पोजिशन ऑफ ए पर्टिकुलर कंपनी. ऑल द इंटरव्यू प्रोसेस इज डन फ्रॉम HR, फ्रॉम डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स एक्सेट्रा, एंड ही वॉज सिलेक्टेड फॉर जनरल मैनेजर पोजिशन. बट एज पर द सिस्टम ऑफ दैट कंपनी, फॉर द वेरी सीनियर पोजिशंस लाइक जनरल मैनेजर, द अपॉइंटमेंट लेटर इज बींग हैंडेड ओवर बाई द ओनर हिमसेल्फ. तो HR डिपार्टमेंट आफ्टर सिलेक्शन प्रोसेस इज डन प्रिपेयर द अपॉइंटमेंट लेटर, साइंड इट प्रॉपरली एंड इट गिवेन टू द ओनर ऑफ द कंपनी. ओनर सेड ओके दिस इज ऑल डन, प्लीज इन्वाइट दिस जेंटलमैन फॉर ए लंच इन टू ए रेस्टोरेंट. आई विल गो मीट हिम इन ड्यूरिंग दैट लंच एंड आई विल हैंड इट ओवर द अपॉइंटमेंट लेटर टू हिम. सो ऑल अरेंजमेंट हैज बीन मेड. Owner has gone for the lunch along with that gentleman who is selected for that general manager position. They had the lunch very nicely and then after the lunch they departed. Owner has not given the appointment letter to him, and after coming back to office, owner has given the letter back to the HR head and told him this person is not selected. I cannot give the appointment to this person for my general manager position. Then HR head said, what happened, sir? He said, when we sat for the dinner, lunch, first item normally comes soup in a bowl. The soup came and this person would be general manager. He has given salt and pepper into the soup, stirred it little bit, and then he started sipping the soup. And this is the point has been noticed by the owner from the other side of the table, and he has decided not to take this gentleman because of this reason. You may feel it very funny, what happened, soup to aise hi pita hai sabne, lekin owner ka perspective tha different. This person is selected for a position like a general manager, and that position needs lot of different qualities to handle so many big team of employees. He has to handle so many types of problems, he has to make so many types of strategies. Uska jo andar ki nature hai, that is more important than bahar ki jo academics and all this. यहाँ पे क्या हो गया, सूप जो आया है, यू हैव नॉट टेस्टेड इट फर्स्ट. विदाउट टेस्टिंग द सूप, उसका टेस्ट कैसा है नहीं देख के ही आप पहले से इमेजिन कर लिया कि इसमें सॉल्ट लगेगा और इसमें पेपर भी देना पड़ेगा. तो इसलिए विदाउट टेस्टिंग द सूप आपने उसमें सॉल्ट और पेपर दिया, उसके बाद अपना सूप पीना चालू किया. That means ये आपका अंदर की नेचर को बाहर लेके आया unknowingly, कि आपका नेचर में ऐसा है कि कोई भी चीज को properly जज नहीं करके आप पहले से ही कुछ एक डिसीजन ले लेते हो और उसके हिसाब से काम करते हो. यहाँ पे भी आप सूप को exactly टेस्ट नहीं करके ही आपने डिसीजन ले लिया था इसमें सॉल्ट और सूप पेपर देना है, और देखे उसके बाद आपने पीना चालू किया. अगर अपने जनरल मैनेजर पोजीशन पे यही नेचर आपका है कि हर प्रॉब्लम में आप पहले से ही कुछ इमेजिन करके एक्शंस लेते हो, रियली प्रॉब्लम को अपने टच करके नहीं देखते हो,
कितना गहराई है, कितना ट्विस्ट है वो प्रॉब्लम में, वो आप नहीं जांच करके पहले से डिसीजन लेते हो, देन प्रोबेबली इन मोस्ट ऑफ द केसेस योर डिसीजंस विल क्रिएट मोर प्रॉब्लम फॉर द कंपनी. सो दिस काइंड ऑफ पर्सन और दिस नेचर ऑफ द पर्सन इज नॉट सूटेबल फॉर दैट वेरी सीनियर रिस्पॉन्सिबल पोजिशन. सो दिस अपॉइंटमेंट इज कैंसल्ड. So I call it the appointment letter went on soup. So this is two real life incidences. Just I have shared with you for your ideas should open up now. When you are in place of this interview sessions, आपको भी आपका हर reaction, आपका हर response दिखा जा रहा है और उसमें से जजमेंट्स हो रहा है. आपका अंदर को चीज को माइक्रोस्कोपिकली दिखा जा रहा है कि आपका नेचर कैसा है. फ्रॉम ईच ऑफ योर बिहेवियर, रिएक्शन, रिस्पॉन्स, वे ऑफ टॉकिंग, कल्चर, क्या क्या आप कर रहे हो. बट मोस्टली वी डू नॉट नोटिस ऑल दिस थिंग्स. वी फोकस इन टू द क्वेश्चंस, आंसर और एकेडमिक्स और मार्कशीट्स एटसेट्रा एटसेट्रा. बट इन सो मेनी केसेस यू सी the actual decision is being tilted from this side to that side for things which are not under our notice at all. तो ये सब चीज देखना है और धीरे धीरे अपने अंदर में as a culture, as a normal things इसको inculcate करना है. तो आप इसके बारे में सोचिए और आपका भी life में, आपका भी character में, आपका भी daily habits में ये सब चीज को ध्यान से नर्चर करते रहिए. सो दैट ड्यूरिंग द इंटरव्यू ऑटोमेटिकली यू डू द राइट थिंग ओनली. गलती से भी आप वहां पे गलती नहीं कर रहा है. थैंक यू वेरी मच. वंस अगेन वी विल कम बैक विद द न्यू मॉड्यूल वेरी शॉर्टली. तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए और मिलते हैं वेरी शॉर्टली फॉर द नेक्स्ट मॉड्यूल. थैंक यू वेरी मच.